ऐसा कभी हुआ ही नहीं कि कोई रूलिंग पार्टी का एम एल या अदरवाइज भी कोई एम हो या कोई और हो वो पगड़ी उतारे और ये ये देखिए ये दोनों इनके दड़े प्रकाश की ओर हैं इनकी पगड़ी उतारनी ये उसके एम के लिए बहुत शर्मनाक बात है और जैसे वो बातें कर रहा था कि ये कील ठुकी इनमें कीले नहीं लगी ये पगड़ी उतरती भी तो मेरे साथ जो एमपी बैठे थे आज हम बात कर रहे थे उन्होंने कहा कि हम तो पगड़ी तो सिखों की शान समझते हैं तो ये पगड़ी उतार रहा है हम जब कोई गाड़ी में पगड़ी वाला बैठता तो हम कहते हैं कि हमारा रक्षा करने वाले बैठ गया हमें अब सिक्योरिटी की जरूरत नहीं है तो जी इसने जब पूरी सिख कॉम की गर्दन नीचे की है और जो कल बीते दिन जो बनाने है पगड़ी की जो खेती हुई है ये देखिए मैं मैंने जब कल हुआ वो आज पार्लियामेंट में था मैं कले अकेले पंजाब में नहीं देखा पूरे मेंबर पार्लियामेंट में देखा कि उन्होंने जैसी जो घनौनी हरकत की है ऐसा कभी हुआ ही नहीं कि कोई रूलिंग पार्टी का एम एल ए या अदरवाइज भी कोई एम एल ए हो या कोई और हो वो पगड़ी उतारे और ये ये देखिए दोनों इनके दड़े प्रकाश किए हुए हैं इनकी पगड़ी उतारनी ये उसके एम एल ए के लिए बहुत शर्मनाक बात है और जैसे वो बातें कर रहा था कि जी कील ठुकी ठूकी इनमें कीले नहीं लगी ये पगड़ी उतरती भी तो मेरे साथ जो एमपी बैठे थे आज हम बात कर रहे थे उन्होंने कहा कि हम तो पगड़ी को सिखों की शान समझते हैं तो ये पगड़ी उतार रहा है हम जब कोई गाड़ी में पगड़ी वाला बैठता तो हम कहते हैं कि हमारा रक्षा करने वाले बैठ गया हमें अब सिक्योरिटी की जरूरत नहीं है तो जी इसने जब पूरी सिख कॉम की गर्दन नीचे की है और जथेदार साहब को मैंने अपील की है कि उसको बुलाइए मेरे कल के उसकी दाढ़ी कटी हुई है मेरे सर पर बाल भी नहीं होंगे तो देखते हैं आप क्या ये एक्शन लेते हैं और वार्निंग तो इनको जानी चाहिए और सख्त शब्दों में इसकी निक्षे होनी चाहिए जो चीफ मिनिस्टर जी कहे कि गुरुद्वारे में पैसे मत के इनको पता चल जाएगा इन गुरुद्वारों को लोग माथा भी टेकेंगे और अपनी जो जो बिल्डिंग्स बन रही हैं उनको भी बढ़ाएंगे लंगर भी चलेगा तेरी जो हेंकड़बाजी है भगवंत मान वो नहीं चलेगी हम दसवंत हमें गुरु ने कहा कि दसवंत निकालो उसी दसवंत से ये सिख कौम जितना तेरी बाढ़ आई तेरे से कुछ नहीं हुआ इसी सिख कौम ने आगे लगकर जाकर बाढ़ बाढ़ वालों की बाजू जो है मदद की उन्हें कुछ नहीं किया इसलिए सिख जो है वो अपने कौम के लिए खड़े हैं सर जो कल बीते दिन जो डेरा बनाने के लिए पगड़ी की जो देती हुई है आप था था। ये देखिए मैं मैंने जो कल हुआ तो आज पार्लियामेंट में था मैं अकेले अकेले पंजाब में नहीं देखा पूरे मेंबर पार्लियामेंट ने देखा कि उन्होंने जैसी जो घनौनी हरकत की है ऐसा कभी हुआ ही नहीं कि कोई रूलिंग पार्टी का एमएलए या अदरवाइज भी कोई एमएलए हो या कोई और हो वो पगड़ी उतारे और ये ये देखिए ये दोनों इनके दड़े प्रकाश किए हुए हैं इनकी पगड़ी उतारनी ये उसके एम एल ए के लिए बहुत शर्मनाक बात है और जैसे वो बातें कर रहा था कि जी कील ठूकी इनमें कीलें नहीं लगी ये पगड़ी उतरती भी तो मेरे साथ जो एमपी बैठे थे आज हम बात कर रहे थे उन्होंने कहा कि हम तो पगड़ी को सिखों की शान समझते हैं तो ये पगड़ी उतार रहा है हम जब कोई गाड़ी में पगड़ी वाला बैठता तो हम कहते हैं कि हमारा रक्षा करने वाले बैठ गया हमें अब सिक्योरिटी की ज़रूरत नहीं है तो जी इसने जब पूरी सिख कौम की गर्दन नीचे की है और जथेदार साहब को मैंने अपील की है कि उसको भलाइए मेरे ख्याल के उसकी दाढ़ी कटी हुई है मेरे सर पर बाल भी नहीं होंगे तो देखते हैं आप क्या ये एक्शन लेते हैं और वार्निंग तो इनको जानी चाहिए और सख्त शब्दों में इसकी निक्षेधी होनी चाहिए जो चीफ मिनिस्टर जी कहे कि गुरुद्वारे में पैसे मत के कोई इनको पता चल जाएगा इन गुरुद्वारों को लोग माथा भी टेकेंगे और अपनी जो जो बिल्डिंग्स बन रही हैं उनको भी बनाएंगे लंगर भी चलेगा तेरी जो हेंकड़बाजी है भगवंत मान वो नहीं चलेगी हम दसवंत हमें गुरु ने कहा कि दसवंत निकालो उसी दसवंत से ये सिख कौम जितना तेरी बाढ़ आई तेरे से कुछ नहीं हुआ इसी सिख कौम ने आगे लगकर जाकर बाढ़ बाढ़ वालों की बाजू जो है मदद की तूने कुछ नहीं किया इसलिए सिख जो है वो अपने कौम के लिए खड़े हैं